जंगल में ये आवाज आपकी जान भी ले सकती है। जो सुनाई दे तो तुरंत भाग जाना। सबसे पहले अगर आप जंगल में किसी तालाब के आसपास हो और आपको ये आवाज सुनाई दे तो वहाँ से जितना दूर हो सके भाग जाओ, क्योंकि वो एक क्रोकोडाइल की आवाज थी जो आपके आसपास ही मौजूद है, जो कभी भी बाहर निकल सकता है। नेक्स्ट, अगर आप किसी घने जंगल में घूम रहे हो और आपको ये प्यारी सी आवाज सुनाई दे रहा है तो तुरंत वहाँ किसी पेड़ पर चढ़ जाओ। और हाँ, इसे इंसानी आवाज समझने की गलती बिल्कुल मत करना, नहीं तो ये आपकी आखिरी गलती होगी, क्योंकि ये एक हाइनस की ग्रुप की आवाज है जो एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे हैं कि उनका शिकार यानी कि आप उन्हें मिल चुके हो। नेक्स्ट, फाइनली इस आवाज को सुनने के बाद आपका जिया करने लगेगा। दरअसल ये एक हिप्पो का आवाज है जिसके इलाके में आपने कदम रख दिया है, और अब आपके साथ क्या होगा वही तय करेगा।